अस्सलाम वालेकुम। तो कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे इंशाल्लाह। तो आज मैं अपने किचन में बना रही हूँ चिकन का कोरमा। ये बहुत ही अच्छा बनता है और कोरमे बहुत तरीके से बनते हैं। आज मैं आपको बहुत सिंपल और जल्दी वाला तरीका बता रही हूँ। तो देखिए, जिसके लिए है मैंने ये मेरा 1 किलो चिकन है मेरा ये, और लिए हैं मैंने ये 1 कटोरी मेरी प्याज है, जो मैं आपको पता ही है फ्राई करके रख लेती हूँ, जिससे हमारा जो काम जो है वो जल्दी हो जाता है और आसानी हो जाती है, टाइम की बचत हो जाती है। तो ये देखिए 1 कटोरी मेरी प्याज है। ये दही है हमारा 300 ग्राम। ये लिए हैं कुछ मैंने मखाने। ये है अदरक लहसुन का पेस्ट हमारा, और ये है नारियल का बुरादा। तो जो चीज़ें मैं आपको बताऊंगी स्टेप बाय स्टेप आप करिए, इंशाल्लाह आपका जो है चिकन कोरमा बहुत अच्छा बनेगा। ये लिए हैं मैंने कुछ स्पाइसी मसाले, जिनको जो है मैं दरदरा सा पीस लूँगी। जिसमें लिए हैं मैंने 10 से 11 लिए हैं मैंने हरी इलायची, 2 चम्मच लिए हैं मैंने ज़ीरे के, और ये लिया है मैंने लौंग लिए हैं 12-13, और ये 2 लिए हैं मैंने दालचीनी के टुकड़े। ये लिए हैं 15 से 20 काली मिर्च। मोटी इलायची ली है 10 या 8-9 होंगी, जितनी भी हैं ये। और देखिए ये लिया है आधा मैंने जायफल का टुकड़ा, और ये देखिए जावित्री लिए है मैंने, ये फूल जिसे कहते हैं। तो इसका हम दरदरा सा बना लेंगे एक ग्राइंड में करके पाउडर। मगर जो है ये मैं 1 किलो चिकन का नहीं है ये मेरा, ये मैं कम से कम 2 से 3 बार आराम से यूज़ कर लूँगी। इससे मैं थोड़ा ही डालूँगी जितना मुझे ज़रूरत लगेगी। तो इसके अलावा मैं आपको दिखा दूंगी और मैं क्या डाल रही हूँ। थोड़े से लिए हैं मैंने ये काजू और बादाम, ज़्यादा नहीं है, सिर्फ 6-7 ही काजू हैं, 6-7 ही बादाम हैं, ये मैंने भिगो दिए थे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, टाइम ना वेस्ट करते हुए। तो दिखाते हैं आपको तो शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डाल देते हैं अपना लहसुन अदरक का पेस्ट। लहसुन अदरक का पेस्ट के बाद डाल देते हैं अपना चिकन। तो अच्छे से जो है हम इसको भून लेंगे, लहसुन अदरक के पेस्ट को और अपने चिकन को साथ में। तो डाल देते हैं अपने सूखे मसाले। देखिए ये है धनिया पाउडर है ये 2 चम्मच, लाल मिर्च का पाउडर है 1 चम्मच। तो देखिए मिर्च हो गई हमारी, आधा चम्मच हो गई हल्दी, और नमक लिया है मैंने टेस्ट के हिसाब से। तो डाल देंगे अब इसमें सारे अपने सूखे मसाले। मिक्स कर देंगे अच्छे से। तो देखिए अच्छे से मिक्स हो रहे हैं हमारे मसाले। चिकन जो है बहुत जल्दी गल जाता है, इसीलिए जो है हम सारे मसाले अपने अभी इसी स्टेट पे डाल देंगे, ताकि हमारे मसालों की भी जो है अच्छे से भुनाई भी हो जाए, और जो हमारे मसालों का कच्चापन होता है वो भी निकल जाए। और जो ये हमने अब प्याज ली थी, ये भी हल्के से हम दरदरी ग्राइंड कर लेंगे और डाल देंगे फिर इसके अंदर दही के साथ। ये देखिए 3 इलायची ले ली है मैंने, हरी इलायची, और ये है हमारा नारियल का बुरादा जो 1 चम्मच है, इसको भी डाल देंगे हम। तो देखिए ये जो है प्याज और दही मैंने कर लिए ग्राइंड, और ज़्यादा नहीं करी है, इसको सिर्फ 1 ही बार चलाया है मैंने। इस तरीके से होनी चाहिए, दरदरी सी है, क्योंकि इसी का ही मसाला जो है हमारा दानेदार बनेगा। तो अब इसको जो है चला देंगे हम।
अच्छे से मिक्स कर लेंगे दही को, प्याज को, मसालों को अपने। तो देखिए कितना प्यारा सा कलर भी आ गया है जैसे ही हमने इसमें दही प्याज डाली है। और ये बहुत जल्दी से तैयार हो जाएगा आपका चिकन कोरमा। बहुत तरीके के चिकन कोरमे बनते हैं। आज जो है मैं आपको बहुत सिंपल तरीके से बना रही हूँ। इंशाल्लाह अगली बार आपको बहुत अलग तरीके से जो एक देग का बनता है चिकन कोरमा, मैं उसकी रेसिपी दूंगी आपको इंशाल्लाह। तो देखिए माशाल्लाह से कितना प्यारा सा कलर आ गया है हमारे चिकन कोरमे पे। ये देखिए कितना अच्छा सा मसाला भी हो गया है इसका। अब जो ये दही और प्याज का जो था जार, इसी में मैंने थोड़ा सा पानी डाल रही हूँ इसमें मैं। और अब इसको मिक्स कर ढक कर रख देंगे। अब इसको हमारा जब तक चिकन जो है गल जाएगा इसी पानी में ही। और इसको मसाले को हमने ज़्यादा पतला भी नहीं करना है। अब चलिए इसको ढक देते हैं हम जब तक कि हमारा गोश्त गल नहीं जाता। तो चेक कर लेते हैं अपना चिकन। हमारा चिकन जो है गल गया है या फिर नहीं। तो देखिए माशाल्लाह से इसका कलर भी बहुत ही अच्छा आ गया है, जो एक कोरमे का कलर आता है माशाल्लाह। तो देखिए चेक कर लेते हैं अपना चिकन। देखिए तो माशाल्लाह बिल्कुल गल गया है हमारा चिकन। अब जो ये मैंने मखाने जो लिए थे ये मैंने अलग से फ्राई कर लिए हैं 1 चम्मच बटर में। तो ये डाल देते हैं अपने मखाने इस पे। ये काजू और बादाम जो है ये भी डाल देते हैं हम। मिक्स कर लेते हैं अब इसको। और जो हमने अपने गरम मसाले का जो एक खुशबूदार मसाला तैयार करा है पीस के, वो भी डालेंगे अभी हम। और हमें इतना ही गाढ़ा इसको रखना है। अगर आप चाहें इसको अगर आप चावल के साथ खा सकते हैं या चपाती के साथ, आप अपनी जैसी भी ग्रेवी रखना चाहें आप रख सकते हैं। मुझे इसको इतना ही गाढ़ा चाहिए। तो देखिए स्टार्ट हो गया है ये मेरा इसमें डालना दरदरा सा मैंने जो पीसा है अपना गरम मसाला। ये खुशबूदार मसाला है जो हमारे कोरमे को बहुत अच्छा सा जायकेदार एकदम बहुत मज़ेदार बना देगा। मिक्स कर देंगे इसको। और अब डाल देंगे इसमें केवड़ा वाटर 2 चम्मच डाल देंगे। और गैस को कर देंगे अब बंद। और 5 मिनट बाद निकालेंगे, फिर दिखाते हैं आपको हमारा कोरमा कैसा बना है। तो देखिए माशाल्लाह से रेडी हो गया है हमारा चिकन कोरमा। तो देख सकते हैं आप माशाल्लाह से कितना अच्छा मसालेदार एकदम बहुत दरदरा सा मसाले का हमारा जो कोरमा है वो रेडी हो गया है। तो देखिए इंशाल्लाह आप बनाइए, मेरे तरीके से खिलाइए अपने घर वालों को। बहुत पसंद आने वाला ये कोरमा है। इंशाल्लाह ज़रूर बनाइए मेरे तरीके से। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए। मिलती हूँ आपसे इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। आज हम एक
अपने किचन में बना रही हूँ बहुत ही मज़ेदार, एकदम दानेदार मसालेदार चिकन कोरमा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं चिकन कोरमा बनाना।